मुंगेर पैसेंजर ट्रेन के बोगी से मिला अज्ञात व्यक्ति का शव, यात्रियों में हड़कंप। सूचना पे जमालपुर जीआरपी मौके पर पहुंचकर शव को लिया अपने कब्जे में। पोस्टमार्टम कर 72 घंटे के लिए शव को किया गया संरक्षित। दरअसल पूरा मामला जमालपुर रेल स्टेशन का है, जहां जमालपुर सहरसा पैसेंजर ट्रेन के एक बोगी में उस समय अफरा तफरी मच गई जब उसमें बैठे यात्रियों की नजर एक अज्ञात व्यक्ति पर और उसके शव पर पड़ी। मृतक की उम्र 45 से 50 वर्ष के बीच आंका गया और मृतक लुंगी और गमछा पहने हुए था, जिसके बाद यात्रियों के द्वारा इस बात की सूचना स्थानीय जीआरपी थाना को दी गई। सूचना पे मौके पर पहुंची जीआरपी ने मामले की जांच करते हुए शव को अपने कब्जे में लेते हुए सदर अस्पताल में पोस्टमार्टम कराते हुए शव को 72 घंटों के लिए संरक्षित कर दिया गया, ताकि इस दौरान मृतक की पहचान की जा सके। वहीं पोस्टमार्टम कराने आए जीआरपी के सिपाही पवन ने बताया कि 63388 जमालपुर सहरसा ट्रेन के बोगी से शव को बरामद किया गया है, जो कि अज्ञात है। वो पैसेंजर 63-388 में पैसेंजर में 9 बजे करीब लगभग प्लेटफार्म नंबर 1 पे रेल थाना जमालपुर के प्लेटफार्म नंबर 1 पे मृतक अवस्था में पाया गया। अज्ञात है जी। ट्रेन के बोगी में था। हाँ, ट्रेन के बोगी में था। ट्रेन के बोगी में ही प्राप्त हुआ है। कितना उम्र का लग रहा है? लगभग करीब 50 वर्ष के है उम्र में है। हाँ, पहचान में भी कोई नहीं है, पहचान में कुछ नहीं उसके पास प्राप्त हुआ, न आधार कार्ड न कुछ ऐसा कुछ नहीं। लुंगी गमछी में है और एक शर्ट पहना हुआ है। मतलब वही समझिए कि मतलब भिखमंगे या मजदूर किसी का है। हाँ, अभी ये सदर अस्पताल और पोस्टमार्टम के लिए लाए हैं मुंगेर। क्या नाम आपका? जी, मेरा नाम पवन कुमार हुआ। क्या एसआई है कि एसआई? नहीं, कांस्टेबल हैं, सिपाही हैं। थाना जमालपुर में चले जाएं, है कि नहीं? अज्ञात है। फोटो चलेगा? चलिए बयान, यहाँ बयान लिया भाई से उसके। जा भीतर।